राम जी, मेरा नाम है शुभ चौधरी और ये है जी अपने पास इंग्लिश लैब्राडोर के मेल फीमेल पप्पी। भाई दोनों कलर में हमारे पास बच्चे अवेलेबल हैं, ब्लैक वाइट। और भाई अभी 7 से 8 दिन के बच्चे हुए हैं। देख लो भाई क्वालिटी कितनी प्यारी है। बिल्कुल रिंकल फेस में बच्चे रहने वाले हैं, हैवी बोन और शॉर्ट टाइल में बच्चे रहेंगे जी। जिनको भी बाय करने हो तो वो अपने से कांटेक्ट कर लेना। अपना कांटेक्ट नंबर है 9084544346। लोकेशन जो है अपनी रुड़की उत्तराखंड है। ऑल इंडिया डिलीवरी हम करवा देते हैं जी। देख लो भाई बच्चे बहुत ही प्यारे हैं और ये बच्चों की मदर है भाई, ये भी देख लो रिंकल फेस में फीमेल है और मेल फीमेल दोनों अपने पास अवेलेबल है भाई, ब्लैक में और वाइट में। ठीक है जी, धन्यवाद।